एक पेड़ पर कबूतर और चिड़िया साथ रहते थे। एक दिन तेज बारिश आई। चिड़िया का घोंसला टूट गया। वो रोने लगी। कबूतर बोला, मत रो दोस्त, मेरा घर आधा तेरा भी है। दोनों साथ बैठे बारिश में मुस्कुराते रहे। सुबह धूप निकली तो मिलकर नया घोंसला बनाया। सीख, सच्ची दोस्ती मुश्किल वक्त में ही दिखती है। और हाँ दोस्तों, अगर कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।